नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम आठवीं कक्षा का हिंदी की प्रथम घटक चाचनी परीक्षा की प्रश्न पत्रिका शीट सहित पढ़ने वाले हैं ये क्वेश्चन पेपर आपको इसी साल होने वाली एग्जाम में ज़रूर काम आएगी आपण नवीन असाल अजूनही चॅनलला आपण सबस्क्राईब केलं नसेल तर चॅनल सबस्क्राईब करून बेलायकॉनवर क्लिक करा म्हणजे नवीन व्हिडिओचे नोटिफिकेशन आपल्याला सहज मिळेल त्याचबरोबर वर इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील तर डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट अवश्य पहा इयत्ता आठवी प्रथम घटक चाचणी विषय हिंदी गुण वीस वेळ एक तास प्रश्न पहिला कृती पूर्ण करो दोको केले एक कवि मातृभूमि के प्रति अर्पित करना चाहता है कवि मातृभूमि के प्रति अर्पित करना चाहता है इसका उत्तर है मन और देह ये दो चीज़ें कवि मातृभूमि के प्रति अर्पित करना चाहता है अगला प्रश्न एक शब्द में उत्तर लिखो दो अंकों के लिए एक कवि की जीवा पर इसके गीत हो कवि की जीवा पर इसके गीत हो उसका आंसर है मातृभूमि अगला प्रश्न मातृभूमि के सपूत इसका उत्तर है श्री कृष्ण मातृभूमि के सपूत श्री कृष्ण अगला प्रश्न मातृभूमि के चरणों में इसे नवाना है मातृभूमि के चरणों में इसे नवाना है इसका उत्तर है शीश अगला प्रश्न मातृभूमि के चरण धोने वाला मातृभूमि के चरण धोने वाला है समुद्र प्रश्न दूसरा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए एक जरूर इसके पीछे कोई मकसद होगा उत्तर है मकसद दो सो मई इन्हें भुनवा कर खा गई उत्तर है भुनवा कर अगला प्रश्न तुम ही मेरे राज्य की सच्ची उत्तराधिकारी हो आंसर है उत्तराधिकारी चौथा प्रश्न इसे तुम अपने पास रखो पांच साल बाद मांगूंगा पांच साल बाद मैं इसे मांगूंगा इसका उत्तर है पांच अगला प्रश्न परिणाम लिखो एक दूसरी राजकुमारी का संदूक जी में दाने रखने का परिणाम इसका उत्तर है दाने सड़ गए अगला सभी के उत्तर सुनकर राजा पर हुआ परिणाम उसका परिणाम है राजा को बड़ी निराशा हुई इस तरह से परिणाम लिख के आपको दो अंक लाने हैं अगला प्रश्न तीसरा ओ प्रवाह तालिका पूरी कीजिए पूर्ण कीजिए दो अंकों के लिए एक मनुष्य में पशुत्व से भिन्नता दर्शाने वाली बातें पहला है मनुष्य में पशुत्व से भिन्नता दर्शाने वाले बातें चार बातें आपको यहाँ पर लिखनी है दो अंकों के लिए एक मनुष्य में संयम है इसका उत्तर है मनुष्य में संयम है दूसरा दूसरों के प्रति समवेदना है उत्तर है दूसरों के प्रति समवेदना है तीन श्रद्धा है और चार तप तो त्याग है ये चार बातें मनुष्य में पशुत्व से मित्रता दर्शाने वाली है अगला प्रश्न उत्तर लिखो दो के लिए एक मनुष्य को नाखूनों की जरूरत तप थी मनुष्य को नाखूनों की जरूरत तप थी इसका जवाब है जब मनुष्य जंगली था जीवन रक्षा के लिए नाखून उसके अस्त्र होते थे तभी मनुष्य को नाखूनों की जरूरत थी अगला प्रश्न मनुष्य की चरितार्थता इन बातों में है मनुष्य की चरितार्थता मैत्री और त्याग इन बातों में है मैत्री और त्याग इस तरह से ये प्रश्न आपको पूरा करना है अगला प्रश्न प्रश्न चौथा निम्न विराम चिन्हों का नाम लिखे दो अंकों के लिए देखिए यहां पर कुछ चिन्ह दिए गए हैं और इसे चिन्ह के हिंदी में नाम आपको लिखना है देखिए पहला चिन्ह है पूर्ण विराम दूसरा है प्रश्न सूचक चिन्ह तीसरा है योजक चिन्ह और चौथा है निर्देशक चिन्ह ठीक से नाम लिखने से आपको दो अंक मिलने वाले हैं ध्यान से देखिए अगला प्रश्न ब प्रश्न चौथा का निम्न शब्दों के लिंग पहचान कर लिखो दो अंकों के लिए यहाँ पर चार शब्द दिए गए हैं और चार ही के लिंग आपको पहचानने हैं हिंदी में एक आत्मा इसका लिंग है श्रीलिंग नाखून इसका लिंग है पुल्लिंग श्रीलिंग श्री और बादल लिंग है पुलिंग इस तरह से ठीक से लिंग पहचानने से आपको दो अंक मिलने वाले हैं अगला प्रश्न है क निम्न शब्दों के विलोम शब्द लिखिए एक गांव शहर पशुता मनुष्यता रात दिन प्रश्न उत्तर अगला प्रश्न निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए एक शहर नगर दो दिल हृदय तीन वर्ष साल और राजा नोप इसीतरसेयवाचे शब्द लिखने पर आपको दो अंक मिळेगे अशा पद्धतीने विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता आठवीची हिंदी विषयाची प्रथम घटक चाचणी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवलेली आपल्याला या प्रश्नपत्रिकेमध्ये काही अडचण असेल तर कमेंट करून नक्की विचारा आणि यासारख्या इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट अवश्य पहा थँक्यू